अगर आपको सर्दी खांसी इन्फेक्शन हो गया है, दवाई करने पर ठीक नहीं होता है, तो आप यह उपाय करिए, बड़ा चमत्कार होगा। आप आधा चम्मच पीपर को ले लीजिए, पीपर का पाउडर, और ये उसमें आप शहद मिला दीजिए। सुबह शाम इसका सेवन करिए, आपका सर्दी इन्फेक्शन आदि भागते नजर आएगा। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगता है, इसे लाइक करिए, शेयर करिए और नीचे लाल बटन को जरूर दबाइए।